उसे हमने ड्रोन से शूट किया है। चलिए आप लोगों को दिखाते हैं कि वो वीडियो आप लोगों को कैसा लगता है। और हम उसको ड्रोन से शूट किए हैं कतराश रेलवे ग्राउंड, गणेश पूजा जो उठा हुआ था ना वहाँ पे, जो कि पंडाल बहुत अच्छा वहाँ पे बनाया हुआ है। तो हमने सोचा कि उन्होंने ड्रोन से शूट किया जाए, तो मैंने उसे ड्रोन से शूट किया है और मैं अभी वीडियो यूट्यूब पर भी डाल रहा हूँ। आप लोग देखिए कैसा हमने शूट किया है।